कार न्यूज फ्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताजा खबर की ओर। 105वां बलिदान दिवस हाई का हीरो मेजर दलपत सिंह देवली का जोधपुर महासम्मेलन के लिए बड़े भाई साहब मंजीत पाल सिंह बाड़मेर जिले के धनाव तहसील में पीले चावल देकर न्योता दिया कि ज्यादा से ज्यादा संख्या में जोधपुर पधारे। बाड़मेर जिला युवा संयोजक अर्जुन सिंह राठौड़, धनाव तहसील संयोजक शंकर सिंह राठौड़, ब्लॉक अध्यक्ष पप्पू सिंह सोलंकी, कोषाध्यक्ष राम सिंह राठौड़, पूर्व ब्लॉक अध्यक्ष शक्ति सिंह सोलंकी, गेंद सिंह राठौड़, बड़े भाई साहब मंजीत पाल सिंह का स्वागत के लिए घोड़े पर चढ़कर ढोल नगाड़ों के साथ धनाव नगरी में किया स्वागत। रामदेवरा ट्रस्ट अध्यक्ष ईश्वर सिंह जसोल, बालोतरा जिला अध्यक्ष पहाड़ सिंह कुंडल, बाड़मेर जिला अध्यक्ष भाखड़ सिंह मखन, कमल मग सिंह, अमर सिंह कापराव, गुलाब सिंह चौहटन, खेम सिंह राठौड़ बाड़मेर सभा का संबोधित किया। धनाव नगरी से एक ही आवाज आई है, चलो जोधपुर, चलो जोधपुर।